क्या आप भी लगातार खांसी करके रात को सो नहीं पा रहे? तो इसका क्या कारण हो सकता है? अस्थमा, COPD, स्मोकिंग, ब्रोंकाइटिस, ब्रोंकिटिस, फेफड़ों में पानी का भर जाना, या जिन लोगों को एलर्जी रहती है जैसे पोलन से, डस्ट से, या घर में कोई पेट रखा हुआ है, या जो लोग कोई BP की दवाई खा रहे हैं जैसे ACE इनहिबिटर्स, उनको शुरू करने के बाद अगर कफ स्टार्ट हो जाती है, जिनके गले में रेशा गिरता रहता है जैसे कि पोस्ट-नेसल डिस्चार्ज, या जिनको एसिडिटी रहती है, तो कई बार लंग कैंसर के कारण भी लगातार खांसी हो सकती है। जो लोग कोई मेटल इंडस्ट्री में काम करते हैं या होसरी में काम करते हैं, उनको भी लगातार खांसी रह सकती है। तो खांसी के साथ साथ अगर आपको व्हीजिंग हो रही है, चेस्ट पेन हो रही है, फीवर आने लग जाए, वेट लॉस होने लग जाए, या बलगम के साथ ब्लड आने लग जाए, या बहुत ज़्यादा बॉडी पेन्स रहने लग जाए, तो आप हमें हमारे हॉस्पिटल में विजिट कर सकते हैं। थैंक यू।